फिर से इनकलाब आया। तो आज पिछला 2 साल से लगातार हमने आंदोलन कर लिए, आज भी कर है। स्थानीय नीति के लेके, नियोजन नीति के लेके, उद्योग नीति के लेके, यह तमाम झारखंड के हित में जितना नीति है और विषय में हमने आज लगातार 2 साल से आंदोलन करेंगे। जब हमने आंदोलन की स्टार्ट कर लिए तो केकरो जानकारी नहीं हला कि 50 को लड़का लेके हमने मुख्यमंत्री के पुतला दहन करवाए और आज 50 लाख के जनसैलाब हम एक साथ खड़ा हो। हमने कभी सपना में भी नहीं सोचल है, तो हमने क्या दिल के बात मत हो, हमने कभी सपना में नहीं सोचल है कि आज लोग हमने के राज में बदलाव के रूप में देखते हैं। और हमने कभी नहीं सोचल है कि हम चुनाव में भागीदार लेवाए, विधायक सांसद बने के ख्वाब देखवाए। लेकिन एक बात मतलब अभी आज बड़ा बाबू आए हैं, उन्हें धन्यवाद दे, जितना भी पुलिसकर्मी आए उन्हें धन्यवाद दे। लेकिन एक बात बताओ कि बड़ा बाबू के नियत से थोड़ा जाना है कि नहीं जाना है ना, लेकिन बड़ा बाबू के भेलू हो क्या बताओ, और ये वर्दी वीडियो से तेज तो है कि नहीं? अरे जामताड़ा के लोग तो डीसी से तेज हो, चर्चा बंद कर गए, तो वीडियो से तेज है कि नहीं? अच्छा नियम कानून बनाने सहमत हो कि नहीं? लेकिन पद के गरिमा हो कि वीडियो लगा, बड़ा बाबू के वर्दी गरिमा हो, वीडियो के पद गरिमा हो, तो ठीक उसी प्रकार आज हमारे 2 साल से आंदोलन कर लियो। लेकिन हमारा समझ में आओ, भारत एक लोकतांत्रिक देश है हो, और लोकतांत्रिक देश में जब तक सदन में एंट्री नहीं है तो बात मजबूती से रखना है। तो हमने सोच ले कि सदन में एंट्री होना चाहिए, और यदि सदन में एंट्री होना चाहिए तो एक सदन में कहा बेटा बाकी में कि यूपी बिहार हरियाणा के आगे रहते कि, क्योंकि हम बहुत सारे लोग को कि एक तो बोल रहे लोग कि राज्य में लड़बो, विधानसभा के चुनाव लड़बो, आप छोड़े बोला तो कि दिल्ली जीबो, देश के प्रधानमंत्री से अखिया मिलाई के सवाल करबो, तो के बोलियो कि केवल राज्य में ही कहे, सदन दिल्ली में भी बदलाव होना चाहिए कि वहां हमने निशिकांत दुबे भागलपुरिया के छोड़ दबाए, पीएम सिंह बलिया वाला के छोड़ दबाए, न संजय सेठ राजस्थान वाला के छोड़ दिए, न बीडी राम बिहार वाला के, न जयंत सिन्हा के छोड़ दिए। बताओ आज चूंकि हमारा समझ में आया है झारखंड की आधा समस्या के समाधान रांची से यानी विधानसभा से को, और झारखंड के आधा समस्या के समाधान दिल्ली से को। अब थोड़ा सा शुरुआत दिल्ली से करा है, क्योंकि एमपी चुनाव सबसे पहले होते हैं। आज इस प्रकार झारखंड के संस्कृति, भाषा, परंपरा, नियम, रोजगार हर तरह से हमने के वंचित करल जाओ। आज हमी अटैक आबो ना, हमी कोई मसीहा है ना कोई अवतार हो, लेकिन एक बात जान ले, आज हमी जो मुद्दा के उठवाइयो 23 साल के झारखंड में कोई झारखंडी नेता के हिम्मत और हैसियत रखो कि अपना मुद्दा को उठाए जाए। आज हम टाटा के लिए जब हम इंटरव्यू ले लाए तो इंटरव्यू लिए से पहले रिपोर्टर होना बोल रहा है कि एमपी एमएलए भी बोलता है कि जब आप इंटरव्यू लीजिएगा ना तो टाटा के बारे में मत बोलिएगा, बड़ी डर लगता है। और हमें खुले मंच में कह दिए, आज भी कह दिए कि धनबाद नगर निगम हो, बोकारो नगर निगम हो, गिरिडीह नगर निगम हो, रांची नगर निगम हो, लेकिन जानकारी होना चाहिए टाटा नगर निगम ना, क्योंकि कोई बोले वाला ना। 1300 करोड़ के ऊपर बकाया खाली डिमना का जो झील हो वहां से बकाया हो, लेकिन कोई बोले वाला ना हो, हिम्मत ना हो। तो आज हमने जो हिम्मत कर लियो, शायद 23 साल के झारखंड के इतिहास में कोई कर लतो। आज अगर कोई गलत वीडियो सुन रहा है, गलती से अगर क्षेत्र में हमने सभा रहा तो ड्यूटी ऑफ के धार चल जाए। अब तो हनी वीडियो अगर ईमानदार हो तो हमें कुछ कही हो, लेकिन जहां के लिए जहां समय मैंने अपनी गलती में है, आप चूंकि बात करो तो किस प्रकार झारखंड बर्बाद करे के साजिश, चूंकि दिल्ली में फिलहाल एनडीए की सरकार हो और एनडीए सरकार एक विचारधारा से चलो हो, वो विचारधारा के नेता में कहा लगा कि यदि आप